अरे बेटा, मेरे लिए एक थार लेके आ जा रे। यहाँ सब तेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे रे। ठीक है माँ, लेके आता हूँ। अरे मेरी माँ को तो थार चाहिए रे, खेत बेच के लेके आता हूँ रे। अरे सेठ, मुझे थार दो, माँ के लिए ले जाना है। ये लो पैसे, पूरे 20 लाख। ले जाओ थार। अरे अपनी थार लेके चलता हूँ रे, मेरी माँ देख के खुश हो जाएगी रे। माँ, तेरी थार आ गई रे, अब तो खुश हो जा। मेरा बेटा थार लेके आ गया रे। अब तो मेरे बेटे के लिए लाइक सब्सक्राइब कर दो।